हेलो दोस्तों, तो हमारे वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, तो ये एक्सपेरिमेंट किया है क्रेजी XYZ ने, यानी कि अमित भाई ने। तो क्रेडिट भी उन्हें क्यों जाता है। तो इस वीडियो में देख रहे हो कि नोकिया फोन विस रोड रोलर। क्या दोस्तों, रोड रोलर नोकिया फोन का कस्टमर बना देगा? लाइक और कमेंट करके जरूर बताना, और इस वीडियो को लाइक भी जरूर करना। और ऐसे ही वीडियो आपको देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो देखिए, इस वीडियो में रोल रोलर ने मोबाइल नोकिया फ़ोन को कस्टमर बनाने के लिए ऊपर चढ़ चुका है। तो देखते हैं मोबाइल फ़ोन के क्या हाल हुआ है। चलिए दोस्तों, तो नोकिया फ़ोन कुछ इस तरह से टूटा है जो आप देख रहे हो इस वीडियो में।